नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये हिचकी ऐसी तकलीफ़ है कि जब ये शुरू होती है तो लोग इसे मामूली समझते हैं, बल्कि हिचकी जिसे आ रही होती है वो भी हंस रहा होता है और दूसरे लोग भी उसे देख के हंस रहे होते हैं। एक मजाक बना के इसे समझा जाता है। लेकिन जब ये लंबे वक्त तक न रुके तो यही हंसी फिर रोने में तब्दील हो जाती है, यही मजाक फिर गम में तब्दील हो जाता है। हिचकी एक ऐसी तकलीफ़ है कि ना बंदा सही तरीके से खा पी सकता है, ना ही सुकून से कोई काम कर सकता है, ना ही बोल सकता है। दरअसल ये मर्ज़ हिचकी का खुश्की से पैदा होता है और ये आइंदा सोज़िश मैदा का ऐलान भी कर रहा होता है। और ये कभी कभी इतना ये मर्ज़ शदीद हो जाता है, यानी हिचकी शदीद हो जाती है कि 1 मिनट में 50-60 मरतबा भी आ जाती है। इसके जो असबाब है ना, वो खुश्की पैदा करने वाली अशिया का इस्तेमाल है। मसलन तंबाकू का ज़्यादा इस्तेमाल करना, शराब है, या तेज़ गर्म मिसाले वगैरह इसके असबाब में शामिल हैं। ये हिचकी क्यों पैदा होती है, ये आपको ज़रा समझना होगा कि मैदे को 2 हिस्सों में तकसीम करने वाला एक पर्दा होता है जिसे हिजाब हाजिज़ कहा जाता है तिबी इस्तिलाह के अंदर। आपने कभी देखा होगा, बकरे को ज़िबा किया होगा तो उसमें एक पर्दा सा होता है जिसे फाड़ कर वो ऊपर दिल और जिगर वगैरह तक पहुंचा जाता है। यह हिजाब हाजिज़ है और इसे अंग्रेज़ी ज़ुबान में डायाफ्राम कहते हैं। इस हिजाब हाजिज़ के अंदर ना ये तनाव पैदा हो जाता है और ये बेइख्तियार फिर झटके खाता है, यानी यूँ समझ के उछलता है, जैसे हम जिसे डांस कहना, उछलना, कूदना, नाचना ये कहते हैं। ये तो उसके नतीजे में ये हिचकी पैदा होती है। अगर बर वक्त ये इलाज हो जाए तो ये मर्ज़ ठीक हो जाता है। अगर ये बर वक्त इलाज न किया जाए तो ये मर्ज़ शदीद होकर ये ख़तरा पैदा कर देता है, मरीज़ के लिए बहुत ही ख़तरनाक बन जाता है। यानी आम तौर पे तो ये खुद ही रुक जाया करती है, लेकिन बाज़ औक़ात यानी पानी पीना वगैरह इस चीज़ से रुक जाती है। लेकिन अगर ये न रुके और शिद्दत इख्तियार कर जाए तो मरीज़ के तल्फ़ होने का ख़तरा होता है। अब मैं पहले आपको ना इसका एक नुस्खा लिखवाता हूँ, उसके बाद मैं इसके मुतालिक जो शॉर्ट टिप्स हैं ना वो मैं आपको बताऊँगा जो बहुत ही कारआमद साबित होते हैं। पहले आप नुस्खा समाअत फरमा लें कि ये सुहागा बिरियाँ, सौंफ, सत पुदीना, नशादत ठीकरी, गुलाब के फूल, ज़ीरा सफ़ेद और सुंढ, ये सारी चीज़ें आपने बराबर वज़न लेनी है और इनको पाउडर बना के ना, कूट पीस के पाउडर बना के, तो आपने चाय वाला जो है ये आधा चम्मच सुबह, दोपहर, शाम ये पानी के साथ इस्तेमाल करना है, ये दूध के साथ इस्तेमाल कर लें तो इंशाअल्लाह ताला ये हिचकी का बेहतरीन कामयाब इलाज है। अब मैं आपको छोटे छोटे वो जो कामयाब टोटके हैं ना वो बताता हूँ, उनको सुने आप। कि पहला टोटका ये है कि अगर किसी मरीज़ को अचानक डरा दिया जाए तो उसकी हिचकी जो है ये फ़ौरन रुक जाती है। मसलन चुपके से उसके करीब जाके कोई पटाखा छोड़ दिया जाए या कोई चीज़, किसी चीज़ का ऐसे धमाका कर दिया जाए, जैसे बंदा किसी मेज़ पे हाथ मार देता है या किसी चीज़ को गिरा देता है, तो ये हिचकी जो है ना ये फ़ौरन रुक जाती है। या किसी का आने का डरावा दे दिया कि वो फलां आदमी आ रहा है और वो उससे डरता हो, या फिर चुपके से उसे हाउ करके जैसे डरा दिया जाता है, ये डरा दिया जाए, तो इंशाअल्लाह ताला ये हिचकी फ़ौरन रुक जाती है। अब मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ कि मेरे पास बच्चे पढ़ते थे, तो एक बच्ची वो उसको हिचकी शुरू हो गई, वो पढ़ नहीं सकती थी। तो मैंने 5-7 मिनट तो उसका बर्दाश्त किया, मैं कहा अभी रुकती है, अभी लेकिन जब ना रुकी तो मैंने उस सारे बच्चों को मैंने कहा कि भाई वो मेरा पेन किसने उठाया है। तो सारे बच्चे हैरान हो गए, पेन हमने तो देखा ही नहीं पेन। अच्छा, वो जो बच्ची थी मैंने उसकी तरफ देखना शुरू किया, मैंने कहा आपने उठाया? तो कहने लगी नहीं कर साहब मैंने तो नहीं उठाया। तो मैंने फिर बार बार कहा उसे कि देखो ये अच्छी बात नहीं होती किसी की चीज़ को ऐसे चुपके से उठा लेना, अगर उठाया तो दे दो, नहीं उठाया तो चलो कोई बात नहीं, कर साहब अल्लाह की कसम मैंने नहीं उठाया। बस इस तरह वो बातें करती रही। तो इस दौरान मैंने देखा कि उसकी हिचकी रुक गई। खैर मैंने कहा चलो पढ़ो, कोई बात नहीं, 1-2 रुपये का पेन होता है, उस ज़माने में 1-2 रुपये का आया करता था। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप अपना काम करें, पढ़ें। अब पढ़ने के बाद ना वो बच्ची मुझे कहने लगी कर साहब मैं चोर नहीं हूँ। मैंने कहा बेटा मैंने आपको कब कहा कि आप चोर हैं? कहते ये आप कह रहे थे भी मेरी तरफ आप इशारा कर रहे थे, अभी आपने पेन उठाया। मैंने कहा बेटा पेन मेरी जेब के अंदर ही है, मैंने निकाल के दिखाया, मैंने तो सिर्फ आपकी हिचकी रोकनी थी। अब कहाँ गई आपकी हिचकी? वो फिर हंसने शुरू हो गई कि ये हिचकी की अजीब तदबीर है। तो इस तरह यानी कोई भी ऐसा वाक़या, ऐसी बात कह दी जाए कि जिससे अगले बंदे का ध्यान तब्दील हो जाए, वो डर जाए, तो ये हिचकी रुक जाया करती है।
दूसरी बात मैं आपको ये बताता हूँ कि अगर कोई किसी को हिचकी लगी हुई है तो वो सांस कुछ देर के लिए अगर रोक ले तो इससे भी ये हिचकी रुक जाया करती है। और तीसरी बात, तीसरा टोटका मैं आपको बताता हूँ कि पानी, ठंडा पानी हो ना तो किसी आदमी के ऊपर गिरा दिया जाए, मिसाल के तौर पर उसके पेट से कपड़ा उतार के या सीने से उतार के, तो उसके ऊपर अगर आप ये पानी की, ठंडे पानी की छींटे मारेंगे तो तब ये हिचकी रुक जाती है। अच्छा, चौथी बात कि ये जो अमृत धारा होता है ना, ये बाज़ार से बना बनाया भी मिल जाता है छोटे छोटे ड्रापों के अंदर। तो ये अमृत धारा के 2 कतरे अगर चीनी में डाल के या किसी भी चीज़ में डाल के, पोटाशियम में डाल के, तो ये अगर खिला दिया जाए तो इससे भी ये हिचकी रुक जाया करती है। अमृत धारा घर में भी आप बना सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं होता। इसमें 3 चीज़ें होती हैं कि एक ये सत पुदीना है और सत अजवाइन है और ये काफूर है। ये चीज़ें लेके आप एक एक तोला ले लें, आधा तोला ले लें, इसे किसी शीशे के अंदर डाल के इसके ऊपर ढकने को अच्छी तरह कस लें, बल्कि पहले शापर लगा लें, फिर ढकने को अच्छी तरह कस के इसे धूप के अंदर रख दें। ये आधे पौने घंटे के अंदर तेज़ धूप हो तो ये बड़ी जल्दी सारा का सारा तेल बन जाएगा। अब ये तेल जो है ना, इसी के 2 कतरे आपने उनको देने, इंशाअल्लाह ताला ये हिचकी ये भी रोक देता है। एक और 5वीं बात मैं बताता हूँ कि एक रत्ती ये सत पुदीना यानी काली मिर्च के बराबर हो, ये सत पुदीना जो है ना काली मिर्च के बराबर, ये 1 चम्मच गुलकंद के अंदर मिलाकर देने से भी हिचकी रुक जाया करती है। और छठी बात भी सुने कि गर्म पानी, इसके अंदर नमक की 2-3 चुटके डाल के ना, पानी गर्म हो तो वो भी अगर किसी को दे दिया जाए तो उससे भी ये हिचकी रुक जाया करती है। और 7वीं बात ये है कि किसी को अगर तेज़ किस्म की नस्वार दे दी जाए, जिसे वो नाक में नस्वार जाए और उसे छींकें शुरू हो जाएं, तो इससे भी ये हिचकी रुक जाया करती है। मसलन ये जो आक के पत्ते होते हैं, ये अगर पीस के, खुश्कों पीस के नाक में चढ़ा दिया जाए तो तब भी ये हिचकी रुक जाती है। या गुलजंगन एक बूटी होती है जिसे कनेर भी कहा जाता है, तो इसे इसकी नस्वार भी बड़ी तेज़ होती है। यानी किसी भी चीज़ की नस्वार दे दें, नाक में छींके शुरू हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला ये हिचकी रुक जाएगी। और अब 8वें नंबर पे मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि गुलाब का अर्क हो या सौंफ का अर्क हो, इन अर्कों में से कोई भी अर्क हो या दोनों अर्क हो, तो ये आपने मरीज़ को अगर दे दें तो इंशाअल्लाह ताला इससे भी हिचकी रुक जाती है। अब 9वीं बात भी सुन लें कि गरम गरम दूध या गरम गरम चाय अगर किसी को पिला दी जाए तो इससे भी हिचकी रुक जाती है। चाय पीने से, गर्म दूध पीने से अक्सर ये ऐसा होता है कि जब किसी को हिचकी लगती है तो उसे या पानी पिलाया जाता है या फिर उसे चाय पिलाई जाती है तो हिचकी रुक जाया करती है। 10वीं बात यह है कि अगर तेज़ ठंडा पानी यानी फ्रिज में रखा हुआ जो पानी होता है ना, ये पानी अगर कोई मरीज़ पेट भर के पी ले तो तब भी उसकी हिचकी रुक जाया करती है। और 11वीं बात आप सुन लें, ये बहुत ही कारआमद नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, इसको मैंने बहुत इस्तेमाल करवाया है कि ये जो नारियल होता है ना, साबित नारियल, ताज़ा नारियल, उसके ऊपर जो एक हड्डी सी बनी होती है, हड्डी के ऊपर बाल वगैरह लगे होते हैं, यानी उसके रेशे वगैरह होते हैं, इन रेशों को अगर जलाकर इसकी राख 1 माशा के करीब मरीज़ को खिलाई जाए तो ये तब भी इसकी हिचकी रुक जाती है और मुस्तकिल ये इलाज भी है। अब 12वें नंबर पर एक बात सुन लें कि ये भी बहुत बेहतरीन लाजवाब बात है कि मरीज़ की नाक में किसी परिंदे के पर से यानी अंदर डाल के हिला लिया जाए या बाल तोड़ लिए, किसी भी तरीके से छींकें पैदा कर ली जाएं तो छींक पैदा करने से ये हिचकी रुक जाया करती है। बस आखिरी बात एक और भी सुन लें कि अगर किसी को छींकें पैदा करने के बाद भी हिचकी नहीं रुकी तो ऐसा मरीज़ इसी मर्ज़ के अंदर ना उसके मर जाने के इम्कान ज़्यादा होते हैं, ऐसा मरीज़ तल्फ हो जाता है। और अल्लाह ताला हमको तमाम बीमारियों से महफूज फरमाए, मुझे भी, आपको भी और तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपने हिफ्ज़ अमान के अंदर रखे और तमाम बीमारियों से महफूज फरमाए, सेहत कामिला आजिला अता फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।